कई बार गुस्सा दिखाकर बाघों को लगता है कि खतरा टल गया और वो अपने खेल में लग जाते हैं, लेकिन तालू हार मानने वाला नहीं है। हारकर टैंग और सुआ ने तालू का इलाका छोड़ दिया, लेकिन जीतकर अब वो कुछ निराश सा लगता है। शायद उसे इस नोक झोंक में मजा आने लगा था।